नमस्कार, मैं हूँ जया और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट। जब शूटिंग पर बोर होकर उबासियां लेने लगी अनुष्का शर्मा, वीडियो पोस्ट कर दी सफाई। क्या है अनुष्का शर्मा से जुड़ी ये खबर, आइए आपको बताते हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा अपनी फोटोज और वीडियोस की वजह से चर्चाओं में रहती है। कुछ दिन पहले अनुष्का ने अपने इंस्टा पर एक वीडियो शेयर किया था जिसमें वो काम के साथ मस्ती करती नजर आ रही हैं। और अब अनुष्का ने इंस्टा पर एक नया वीडियो शेयर किया है जिसमें वो काम के दौरान कुछ इस तरह से उबासी लेती दिख रही है। अनुष्का का ये वीडियो काफी फनी है। वीडियो में अनुष्का दो जगह उबासी लेती नजर आ रही है। वीडियो में साफ नजर आ रहा है कि अनुष्का का हेयर स्टाइलिस्ट उनका हेयर स्टाइल बना रहा है, तभी अनुष्का वहां खड़े होकर बोर हो रही हैं और उबासी ले रही हैं। इसके बाद हर जगह उनका मेकअप किया जा रहा है, वो तब भी उबासी ले रही हैं। हालांकि कैमरा सामने आते ही वो नॉर्मल हो जाती हैं। इसके बाद पूरे वीडियो में अनुष्का मस्ती करते नजर आ रही हैं। वैसे आपको बता दें, बॉलीवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा और विराट कोहली की जोड़ी हर किसी की पसंदीदा जोड़ियों में से एक है। विराट कोहली और अनुष्का शर्मा के रोमांटिक अंदाज से सभी वाकिफ हैं। हाल ही में दोनों का एक ऐसा ही क्यूट वीडियो सामने आया था जिसने लोगों का ध्यान अपनी ओर खींचा। इस वीडियो में अनुष्का शर्मा विराट कोहली के हाथ पर किस करती नजर आती हैं, जिसके बाद विराट कोहली भी बड़ा ही प्यारा सा रिएक्शन देते हैं। दोनों का ये क्यूट अंदाज सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। इसके अलावा फैंस विराट कोहली और अनुष्का शर्मा की इस वीडियो की जमकर तारीफ कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर छाया अनुष्का शर्मा और विराट कोहली का ये वीडियो फिरोज शाह कोटला स्टेडियम में आयोजित एक इवेंट का है, जहां फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर दिवंगत पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली का नाम रखा जा रहा था। इस इवेंट के दौरान घोषणा की गई कि स्टेडियम में विराट कोहली के नाम पर भी एक अनावरण किया जाएगा। इवेंट के दौरान DDCA अध्यक्ष रजत शर्मा ने भी एक वाकया साझा किया, जिसमें उन्होंने बताया कि एक बार पूर्व मंत्री अरुण जेटली विराट कोहली के पिता के निधन के बाद उनके घर गए थे। रजत शर्मा ने आगे बताया कि विराट कोहली को उस समय अंडर-19 में मैच खेलना था और पिता के देहांत के बाद भी विराट कोहली ने शानदार मैच तरीके से खेला। इसके बाद प्रभावित होकर अरुण जेटली ने कहा था कि एक दिन विराट बहुत बड़ा नाम कमाएंगे। स्टेडियम में एक किस्सा सुनकर विराट काफी भावुक हो गए, जिसके बाद उनकी वाइफ और बॉलीवुड की एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा ने उन्हें कुछ इस तरह से संभाला। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही।